गलती से हो गया, आप सामने से एकदम से आके गलती से हो गया। तो इसमें मेरी गलती, मैं सामने से आ रही थी, आप मेरे सामने से नहीं आ रहे थे। मैं आ रहा था आपके सामने, लेकिन आप एकदम से आ गए तो फ्रंट पे एकदम हो गया यार। तो यार आपको ध्यान रखना चाहिए ना, अपने मेरे ऊपर स्नीज कर दे, मेरे को जाना है कभी अभी अर्जेंट में। गलती से हो गया ना इसलिए, सॉरी गलती से हो गया इसलिए। मैं पर यार फिर भी आपको ध्यान रखना चाहिए ना यार, आप ऐसे किसी पे भी कर दोगे। गलती से हो गया, मैं आ रहा था जस्ट एकदम से सामने से आगे तो हो गया। क्या मैडम? पर यार फिर भी मेरे ऊपर छींक मार दी यार, मेरे को जाना है कभी अभी अर्जेंट में और इन्होंने ऐसा कर दिया। गलती से हो गया, मैं थोड़ा जानबूझ के थोड़ी करूंगा आपके ऊपर। पर यार फिर भी आपको ध्यान रखना चाहिए ना। हाँ यार मैंने जान के थोड़ी गया यार। अब वो कैसे जाएगी यार इतना थोड़ी दिख रहा है, धो लेंगे जाके आगे। क्या हो गया भाई गलती देखो भाई, ये आ रहे थे सामने से, गलती से मैंने स्नीज किया तो उनके ऊपर चला गया थोड़ा सा गलती। भाई उसके ऊपर अपना थोड़ी चला जाएगा भाई मैं बोलता रहा हूँ गलती से चला गया यार। लड़का को कैसे कर रहा है बताए, छींक भी गिरा रहा है तो लड़कों पे। भाई यार देख मैं जान के थोड़ी छींकूंगा यार। कहाँ रहता है तू? भाई मैं तो यहीं रहता हूँ पास में। नहीं रहता है, पागल है क्या भाई तू जा रहा था बदतमीज और कर भाई मैं तो जा रहा था भाई, सामने जा रहा था रोड पे। बदतमीजी नहीं कर रहा यार ऐसे। देख के तो चलना चाहिए यार। पर यार आपको ध्यान रखना चाहिए ना, आप यार रोड हाँ, पे चल रहे हो, हैंकी रखना चाहिए आपको अपने हैंकी है नहीं, मेरे को काम हो गया, मैं घर ही जा रहा था। तो बच्चा का टाइम चलता है, वैसे कोरोना टाइम चल, पागल है क्या? भाई मैं हैंकी लेने ही जा रहा था सामने से। भाई सामने कौन सी दुकान दिख रही है हमें? भाई रोड के पार है, सामने दुकान है यार। तो भाई ऐसा कुछ नहीं होता, रोड के पास भाई दुकान है यार, मैं जानबूझ के थोड़ी करूंगा यार। यार पर फिर भी यार आप ऐसे रोड पे चल रहे हो और ऐसे किसी पे भी कुछ भी कर दोगे आप। हाँ भाई सही बात। भाई जानबूझ के थोड़ी गया मैंने, मैं जा ही तो रहा था मैं। देखिए और ऊंची आवाज करके बात कर रहा है, लड़की से बात कर रहा है। भाई ऊंची आवाज नहीं कर रहा यार, मैं गलती मानता रहा हूँ, सॉरी बोला भी मैंने। यार फिर भी अरे गलती हो गई, मैं सॉरी बोलता रहा हूँ, अब क्या करूँ इससे ज़्यादा बताओ। पर यार आपको ऐसा नहीं करना चाहिए ना, मेरे को हाँ, भी मुझे- अर्जेंट में जाना है कहीं। भाई कैसे जाएगी तू बता कुछ। भाई गलती हो गई यार, देख मैंने सॉरी बोलता था यार। तो भाई जाएगी कैसे वो तो बता। मैं साफ करवा दी तो मैं और क्या करूँ इससे ज़्यादा। मुझे साफ कैसे कराओ, आपने सीधा सीधा स्नीज मारा है मेरे ऊपर। मैं चलो हैंकी लेके दे देता हूँ, आप साफ कर लेना। अब पहले लेते हैं। मैं ले नहीं जा रहा था, आप आ गए एकदम से बीच में। मैं बीच में नहीं आई, मैं अपना चल रही थी। अरे आप बताओ मारू से। भाई क्या भाई, कोई ऐसा थोड़ी ना हुआ है कुछ यार। बताओ अब बताओ मारो। भाई ऐसे कुछ थोड़ी हुआ है यार। बता भाई। एक भाई तुम तो एकदम वो कर रहे हो यार। भाई गलती से हो गया मैं। पर यार फिर भी आपको ध्यान रखना चाहिए। A few moments later. यार गलती से हो गया यार। ये बहुत बोल रहा है, भाई तो चला कोने में। भाई गलती से हो गया था यार। अरे भाई रुक जाओ, इससे बात कर। भाई गलती से हो गया था यार। यार भाई गलती से हो गया था यार। क्या गलती से क्या हो गया? भाई गलती से हो गया था यार। भाई क्या तेरा दिमाग में नहीं क्या? ऐसा कुछ नहीं भाई, तो गलती से हो गया था यार। अबे गलती क्या होता है? अबे इसको पकड़। भाई एक मिनट सुनो यार, सुनो तो भाई मार क्यों रहा है यार? भाई सुनो तो यार, सुनो तो यार, एक मिनट सुन तो लो भाई, सुन तो लो एक मिनट भाई, एक मिनट सुनो तो भाई। क्या सुनो भाई, सुनो वो पता है। हाँ भाई सुनो, एक मिनट सुन लो यार। मैं प्रैंक वीडियो बना रहा था, बोल रहा मेरा कैमरा यार, तुम तो बेमतलब आगे चमका रहे हो यार। अच्छा भाई हाँ, हमें क्या पता, तूने बताया हमें क्या प्रैंक वीडियो, तुम तो आगे एकदम चमकाने लगे भाई। तू और वो लड़की हमारा काट रहे थे मतलब। भाई वो लड़की तो मैं उसके ऊपर प्रैंक कर रहा था, तुम आ गए यार, वो भी चली गई। हमें और तुझे और उसे देख के लगा तुम्हारा सीरियस यार हमसे खेल गया देखो भाई, प्रैंक वीडियो बना रहा था यार, तुमने खराब कर दिया यार पूरी आगे यार। कहाँ क्या होगा? हो रहा सामने वो देखो यार ये तो बंदा ये तो भाई स्ट्रेटजी कर गया यार। हाँ यार क्या है यार। चल कोई नहीं।